कलर डॉपलर अल्ट्रासाउंड। जब भी हमें किसी भी ऑर्गन्स की ब्लड सप्लाई देखनी होती है या ब्लड फ्लो चेक करना होता है तो डॉक्टर कलर डॉपलर अल्ट्रासाउंड एडवाइस करते हैं। हमारे शरीर में दो तरह की वेसल्स होती हैं। एक तो होती है आर्टरी जो प्योर ब्लड सारे अंगों में सप्लाई करती है, जैसे कि हाथों में, पैरों में, किडनी में। और जो इम्प्योर ब्लड होता है जो उस ऑर्गन को सप्लाई करने के बाद वहां से जो वापस आता है, हार्ट की तरफ वापस आता है, उसे हम वेन कहते हैं। तो आर्टरी और वेन में कहीं क्लॉट तो नहीं है, उनमें कहीं भी कंस्ट्रक्शन तो नहीं है या नैरोइंग तो नहीं है, इसको चेक करने के लिए हम कलर डॉपलर अल्ट्रासाउंड करते हैं। धमनी और सिरा मतलब आर्टरी और वेन में ब्लड कंटिन्यूसली मूव होता रहता है। उसमें जो आरबीसी और डब्ल्यूबीसी होती हैं वो ब्लड वेसल्स लगातार मूव करती रहती हैं। तो जब भी हम इसके ऊपर अल्ट्रासोनिक वेव्स डालते हैं तो उनकी जो फ्रीक्वेंसी होती है तो इसकी वजह से ये फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाती है, इसे हम डॉपलर शिफ्ट कहते हैं। और इसकी वजह से ही हमारे पास एक ग्राफ मिल जाता है जिसे हम स्पेक्ट्रल वेव फॉर्म कहते हैं। इस वेव फॉर्म को देख के डॉक्टर रेडियोलॉजिस्ट बता सकते हैं कि किस लेवल पे आर्टरी या वेन में ब्लॉकेज है। जब हम फैट या वसा अपनी डाइट में ज़्यादा लेते हैं तो ये वसा शरीर की नसों की दीवारों पे जाके चिपक जाती है। फैट जो होती है, जो आर्टरी होती है, वहाँ पे जाके फैट चिपक जाती है। तो उसकी वजह से जो आर्टरी का ल्यूमन है, जो आर्टरी का साइज है, वो थोड़ा पतला हो जाता है और उसकी वजह से जो ब्लड फ्लो है वो धीरे धीरे कम हो जाता है। तो जब ये वसा या फैट कैरोटिड आर्टरी मतलब गर्दन की नसों में जम जाती है तो जो ब्रेन को सप्लाई होती है वो थोड़ी कम हो जाती है और ब्रेन स्ट्रोक पड़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसी तरह से जब ये वसा हार्ट की जो धमनियाँ होती हैं, कोरोनरी आर्टरीज जिसे बोलते हैं, उसमें जम जाती है तो हार्ट अटैक की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। और इसके बाद जब ये वसा हाथों और पैरों की नसों में जम जाती है, ये फैट जम जाती है तो पेरिफेरल आर्टीरियल डिसीज़ की प्रॉब्लम हो जाती है। इसके ब्लॉकेज के कारण हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे जो कॉमन कारण है वो है स्मोकिंग। जो लोग भी टोबैको या निकोटीन किसी भी फॉर्म में लेते हैं, चाहे बीड़ी हो, चाहे सिगरेट हो, जर्दा हो या हुक्का हो, जो किसी भी तरह से निकोटीन या तंबाकू का सेवन करते हैं तो ये क्लॉट फॉर्मेशन की इसकी टेंडेंसी बढ़ जाती है हमारी बॉडी में और छोटे छोटे प्लेग बनने लगते हैं आर्टरी में। इसकी वजह से आर्टरी नैरो हो जाती है। डायबिटीज़ के मरीजों में जब ब्लड शुगर कंट्रोल नहीं होती है तो उनकी आर्टरी में या धमनी में प्लेग बनना शुरू हो जाता है और ये धीरे धीरे जाके आर्टरी को, जो छोटी छोटी आर्टरीज होती हैं, उनको ब्लॉक कर देता है, उनको नैरो कर देता है। हाइपरटेंशन के मरीजों में जिनको ब्लड प्रेशर की शिकायत होती है और आर्टरी में प्लेग बनना शुरू हो जाता है। जिन मरीजों में कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड की मात्रा भी हाई हो जाती है उनमें भी आर्टरी ब्लॉक होनी शुरू हो जाती है। अब हम इसके इंडिकेशन की बात कर लेते हैं कि कलर डॉपलर की कहाँ कहाँ ज़रूरत पड़ती है। तो सबसे पहले जो सबसे कॉमन इंडिकेशन है वो फीटल डॉपलर है। जब भी प्रेगनेंसी होती है और अगर माँ को हाइपरटेंशन या डायबिटीज़ की शिकायत होती है तो हम उसमें फीटल डॉपलर करते हैं। तो इसमें सबसे पहले जो यूट्रस को दो यूटेराइन आर्टरीज ब्लड सप्लाई करती हैं उसमें हम ब्लड फ्लो डाल के देख लेते हैं। जब यूटेराइन आर्टरी में रेजिस्टेंस बढ़ जाता है तो मदर को हाइपरटेंशन और एक्लेम्सिया की शिकायत हो सकती है। अम्बिलिकल आर्टरी, जो अम्बिलिकल आर्टरी होती है जो कि माँ से बच्चे को ब्लड सप्लाई करती है, ऑक्सीजन सप्लाई करती है, उसमें हम ब्लड फ्लो डाल के देख लेते हैं कहीं भी प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। अगर अम्बिलिकल आर्टरी में रेजिस्टेंस बढ़ जाता है, मतलब कहीं भी रुकावट होती है, तो बच्चे को ऑक्सीजन की कमी हो जाती है जिसे हम फीटल हाइपोक्सिया कहते हैं। अगर प्लेसेंटा में ब्लड सप्लाई कम हो जाती है तो ऐसे बच्चे ग्रोथ में, इनकी ग्रोथ कम हो जाती है, ग्रोथ रिटार्डेशन हो जाता है। इसी तरह बच्चे के दिमाग में जाने वाली मिडिल सेरिब्रल आर्टरी या एमसी में हम ब्लड फ्लो देख लेते हैं और पता करते हैं कि बच्चे की ब्रेन में कोई ब्लड सप्लाई की कमी तो नहीं है। कैरोटिड डॉपलर, अगर ब्रेन में ब्लड सप्लाई कम हो जाती है जैसे कि स्ट्रोक के केसेस में, तब हम डॉक्टर कैरोटिड डॉपलर को एडवाइस करते हैं। इसमें दोनों कैरोटिड आर्टरी जो कि आर्चा पैरोटा से निकलती हैं और गर्दन से होते हुए ब्रेन में जाती हैं, इसमें हम इसके ऊपर प्रोब रखते हैं और ब्लड फ्लो इसमें देखते हैं, उसकी इंटाइमा की थिकनिंग कितनी है। अगर कोई इंटरनल कैरोटिड आर्टरी में प्लेग तो नहीं जम गया है तो प्लेग का साइज लेते हैं और उसमें ब्लड फ्लो देखते हैं कि ब्रेन में ब्लड फ्लो प्रॉपर तरीके से जा रहा है या नहीं जा रहा है। थर्ड नंबर पे आता है रीनल डॉपलर। इसमें हम गुर्दे से जो रीनल आर्टरी निकलती है, हमारे शरीर में दो गुर्दे होते हैं, उनसे दो रीनल आर्टरी निकल के एरोटा में जाती हैं। तो उसमें रीनल आर्टरी में हम ब्लड फ्लो चेक करते हैं कि उसकी सिस्टोलिक वेलोसिटी और डायस्टोलिक वेलोसिटी ठीक है या नहीं ठीक है।
हाइपरटेंशन के जो मरीज होते हैं जिनको ब्लड प्रेशर की शिकायत होती है, उनमें रीनल आर्टरी में स्टेनोसिस हो जाती है, तो उसके चेक करने के लिए रीनल डॉपलर डॉक्टर एडवाइस करते हैं। ब्लड सप्लाई कम हो जाती है तो डॉक्टर वीनस डॉपलर एडवाइस करते हैं, जैसे कि DVT, डीप वेन थ्रोम्बोसिस एंड वेरिकोस वेन। इसी तरह से पैरों का आर्टीरियल डॉपलर भी करते हैं। जब पैरों की छोटी छोटी जो आर्टरीज होती हैं, पॉप्लिटियल आर्टरीज और जो पैरों के पंजों की आर्टरीज सिकुड़ जाती हैं, तो डॉक्टर आर्टीरियल डॉपलर भी एडवाइस करते हैं। जैसे कि डायबिटीज़ के पेशेंट में जो पैरों की सप्लाई होती है वो बंद हो जाती है, या जो लोग निकोटीन या तंबाकू का सेवन लंबे समय तक करते हैं तो उनकी भी आर्टरीज कंस्ट्रिक्ट हो जाती हैं, मतलब बिल्कुल सिकुड़ जाती हैं, उनका ब्लड सप्लाई उस हिस्से में कम हो जाता है। तो हम आर्टीरियल डॉपलर करके बता सकते हैं कि ब्लड सप्लाई किस अंग तक हो रही है। कलर डॉपलर भी एक बेसिक अल्ट्रासाउंड ही है। इसमें किसी तरह का पेन या कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। बस जब हम जेली लगाते हैं तो थोड़ा सा पेशेंट को कूलिंग सेंसेशन फील होता है। इसके अलावा इस अल्ट्रासाउंड में टाइम लगता है, तो आप डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लेके जाएं, क्योंकि इसमें आधे घंटे से 1 घंटे का समय लगता है। प्रिकॉशन: आपको कलर डॉपलर से पहले निकोटीन या तंबाकू या सिगरेट का सेवन नहीं करना है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर कर लीजिएगा। लाल बटन को दबाना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। स्टे हेल्दी, स्टे सेफ।